मेरा नाम है शुभम। आपको आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा डीएसएसबी की तरफ से जो नोटिस है उसके बारे में पूरी डिटेल। नोटिस ये 20 तारीख को आया, मैंने आज देखा तो मैंने आज वीडियो बना दी इसके बारे में। देखो डीएसएसबी का आपको पता है स्किल टेस्ट का पहले ही आ गया था 16 तारीख को, फिर उसके बाद ये 20 तारीख को एक और नोटिस आया इसके बारे में। ये है पहली बात, देखो क्या है प्रपोज डेट आपको पहले ही आ गई। देखो ये किसका है, जनरल इंस्ट्रक्शन टू विजुअली इम्पेयर्ड। देखो पीएच में क्या कैटेगरी आती है, विजुअली इम्पेयर्ड, ठीक है। उसके बारे में पूरी डिटेल है इसमें। मैं आपको पहले मेन देखो मैं देखो ये सारा नॉर्मल चीज़ें ये आपने देखो यहाँ पे प्रपोज डेट आ रही है यहाँ पे, ठीक है। मैं आपको मेन पॉइंट जो मैंने इसके नोट करे वो बताता हूँ। पहले देखो ये तो नॉर्मल कि एडमिट कार्ड आएगा, उस पर पोस्ट कार्ड साइज फोटो चिपकाने। हम आते देखो पॉइंट नंबर 7 से। देखो मैंने यहाँ पे कुछ पॉइंट लिख रखे हैं, उसके बारे में आपको पूरी डिटेल बताऊँगा। देखो पहला नंबर पॉइंट नंबर 7 है। पॉइंट नंबर 7 में क्या कह रहा है, अगर देखो आपको क्या नाम है अगर आप शॉर्ट हैंड के मान लो शॉर्ट हैंड का दोगे टाइपिंग है, तो आपको अपनी पेंसिल लेके आनी या फिर अपना इंस्ट्रूमेंट लेके आना जो भी आप जिससे आप लिखते हो, ठीक है। ये तो हो गया। फिर पॉइंट नंबर 8 में देखो क्या कह रहा है, द कैंडिडेट कैन गिव हिज ऑप्शन ऑफ मीडियम फॉर स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट ऑन द डे ऑफ टेस्ट दैट इज इंग्लिश और हिंदी। मतलब देखो इसमें ये क्या कहेगा, मतलब जो बच्चा है वो मतलब जो विजुअली इम्पेयर्ड है उसमें क्या होगा, वहाँ पे वो वहीं पे जाके अपना चूज कर सकता है मीडियम, या तो वो इंग्लिश ले ले या वो हिंदी ले ले। क्योंकि जो नॉर्मल बच्चा है नॉर्मल वाले में तो उनने क्या है फॉर्म वाले दिन मतलब उसने जब उनने फॉर्म भरा होगा जब ही, लेकिन इनमें ऑप्शन दे रखा है इन्होंने। फिर आते हैं पॉइंट नंबर 9। पॉइंट नंबर 9 में क्या रखा है, अगर आप हिंदी दोगे तो हिंदी में क्या नाम है आपको क्रुति देव का आपको फॉन्ट मिलेगा जो नॉर्मल होता है। फिर जो ठीक है क्रुति देव, मैंने आपको अपनी पुरानी वीडियो में बताया कि जो हिंदी का टाइपिंग टेस्ट होता है वो क्रुति देव के फॉन्ट पे ही होता है, ठीक है। पॉइंट नंबर 10 भी काम का। कैंडिडेट हैव द डिस्क्रिप्शन टू ब्रिंग देयर ओन कीबोर्ड। देखो इसमें क्या अपना देखो इसमें देखो दो चीज़ है। आप देखो आप वहाँ पे ऑप्शन है कि आप टाइपराइटर पे करना चाहते हो या कीबोर्ड पे करना चाहते हो। अगर आप दोनों देखो, अगर आप कीबोर्ड पे कर रहे हो तो आप अपना कीबोर्ड लेके जा सकते हो। खाली है मतलब वीआई वाले के लिए दे रखा है मेरे हिसाब से शायद, ठीक है। अगर आप अपना टाइपराइटर लेके जाना चाहते हो तो टाइपराइटर। अभी मैं दोनों की वो बताऊंगा, फिक्र मत करो, ठीक है। उसके बाद आते हैं पॉइंट नंबर 14 जो कि बहुत ज़्यादा मतलब पॉइंट नंबर 14 नहीं 15 मेन है, ठीक है। देखो द कैंडिडेट मस्ट स्टार्ट फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द पैसेज आफ्टर लीविंग 1 इंच ऑफ स्पेस साइड मार्जिन। मतलब जब भी आप वो करोगे तो एक मार्जिन दे देना एक स्पेस के साथ, ठीक है। उसके बाद पॉइंट नंबर 15 जो कि काफ़ी मेन है, द टाइपिंग टेस्ट विल बी 30 मिनट ड्यूरेशन। 30 मिनट का आपका टाइपिंग टेस्ट का ड्यूरेशन होगा, ठीक है। इसमें देखो यहाँ पे आते हैं पॉइंट नंबर 16 जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पूरी वीडियो में। देखो पॉइंट नंबर 16 में देखो, अगर आप देखो टाइपराइटर पे करते हो तो टाइपराइटर इन्होंने क्या रखा है, आपको चाहिए 30 की स्पीड इंग्लिश में। अगर आप हिंदी कर रहे हो तो आपको चाहिए 25 की स्पीड, ठीक है। ये टाइपराइटर पे है। लेकिन अगर आप कीबोर्ड मतलब आपकी चॉइस होगी है, अगर आप करते हो कीबोर्ड पे यानी कि कंप्यूटर पे करते हो तो आपको इंग्लिश की स्पीड चाहिए 35 की, और जो हिंदी की है हिंदी की चाहिए 30 की आपको कंप्यूटर पे। इसमें मैंने आपको बता ही दिया, अगर आप अपना कीबोर्ड या फिर अपना टाइपराइटर लेके जाना चाहें तो जा सकते हैं, ठीक है। पॉइंट नंबर 17 भी है, मतलब वो ये इन्होंने क्या रखा, जब आपको स्टार्ट टाइपिंग दी जाएगी, जब आपको कहा जाएगा स्टार्ट टाइपिंग तो आपको करना है, 30 मिनट बाद वो कह दिया जाएगा स्टॉप टाइपिंग तो आपको स्टॉप टाइपिंग करनी है। उसके बाद आते हैं फिर पॉइंट नंबर 19। देखो पॉइंट नंबर 19 में क्या कह रहा था, कैंडिडेट आर इंस्ट्रक्टेड टू चेक ऑल। मतलब इसमें देखो मेन नहीं क्या रखा है, आप अपनी जो पूरा एकदम सेटिस्फाई हो रहा है। अगर आप मानो अपना कीबोर्ड नहीं लेके जाते हो तो वहीं पे अगर करते हो तो आपको सारा सेटिस्फाई होना है, पूरा सारे कीबोर्ड देखने बटन, मतलब जो भी उसमें दिक्कत आपको लग रही है फुल ऑन चेयर, मतलब किसी भी चीज़ में कोई भी दिक्कत लग रही है, पहले आप पूरा आपको टाइम मिलेगा चेक करने का, आपको उसमें चेक करना है। चेक करने के बाद उसमें फिर अगर कोई दिक्कत होती है तो आपको जो वहाँ पे होगा क्या नाम है इन्विजिलेटर होगा या फिर लैब असिस्टेंट होगा उसे बताना है, ठीक है। उसके बाद आते हैं पॉइंट नंबर 22। पॉइंट आफ्टर स्किल टेस्ट इज ओवर ऑल द कैंडिडेट शैल सरेंडर द क्वेश्चन। जो भी मतलब आपको कोई क्वेश्चन पेपर मिलेगा वो आपको देना है वापस उन्हें ही। फिर आते हैं पॉइंट नंबर 26 पे। पॉइंट नंबर 26 देखो ये मैंने आपको बता ही दिया, द स्पीड विल बी एडजस्टेड ऑन द एक्यूरेसी ऑफ टाइपिंग ऑन द कंप्यूटर ऑफ ए गिवन टेक्स्ट पैसेज इन 30 मिनट, ठीक है। ये मैंने आपको ऊपर पॉइंट समझा ही दिया था। उसके बाद आते हैं यहाँ पे देखो ये भी बहुत ज़्यादा मैंने 27 पॉइंट। ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ द टाइपिंग इफ ए कैंडिडेट कमिट्स एनी टाइप ऑफ मिस्टेक एरर ही शुड नॉट ट्राई टू करेक्ट और कट। मतलब समझ गए होंगे मेरे साथ, कोई मिस्टेक होती है तो उसे वो कोशिश ना करे उसे कट या काटने की, बिकॉज इन द देखो फिर उसके बाद आते हैं बिकॉज इन डूइंग सो ही विल वेस्टेड टाइम लिमिट अवेलेबल फॉर द टाइपिंग टेस्ट पैसेज टाइपिंग द टेस्ट पैसेज, ठीक है। मतलब देखो आप समझ गए होंगे मेरे हिसाब से, इतना आपको पढ़ना आता ही होगा, ठीक है, जाहिर सी बात है, ठीक है। मतलब देखो इन्होंने साफ मना कर दिया बैक स्पेस इसमें अलाउड नहीं है, कुछ भी उससे गलत हो जाता है या कुछ भी हो जाता है उसे काटने की कोशिश वो
ना करें ऐसा। मतलब देखो वीआई में तो दे रखा, पता नहीं उसमें होगा या नहीं होगा, क्या नाम है आपका जो नॉर्मल है उसका मुझे कंफर्म, मतलब उसमें तो बैक स्पेस देते हैं जहाँ तक है मेरे हिसाब से अलाउड है, पर इसमें तो इन्होंने मना कर दिया है। ठीक है, बस यही था इसमें। देखो मेन पॉइंट है नहीं, पूरा मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, मैं आपको पूरा नोटिफिकेशन एक बार दिखा देता हूँ। अगर इसमें आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे नीचे कमेंट में पूछ लेना। नॉर्मल वाले की मैंने डाउट सेशन बना ही रखा है, अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। ऊपर आई बटन में लिंक दे रखा है मैंने। ठीक है, देखो मैं आपको, देखो यहाँ पे ये पॉइंट काफ़ी मेन है। ठीक है, इसे एक बार मतलब जो भी आपको पढ़ना है पूरा आप पढ़ लेना। ठीक है, तो उम्मीद है आपको वीडियो में सब कुछ समझ में आ गया होगा। वीडियो के रिगार्डिंग किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग कोई भी दिक्कत हो मुझे नीचे कमेंट में बता देना। अब मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।